अभी इसका हम आवाज़ चेक करते हैं। तो चलो, ये यूएसबी मैंने लगाया हुआ, मेमोरी कार्ड भी और यूएसबी कार्ड रीडर के थ्रू कनेक्ट किया हुआ है। तो चलो, तेरी भूली हुई याद आई, जैसे वीरान में चुपके से बाहर आ जाए, जैसे सहरा बहाने से चले। जीरो है, अभी जीरो से हम 100 पे जाएंगे। जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए, अब बैठे हैं बालिम पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है। अब बैठे हैं बालिम पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है। अब बैठे हैं बालिम पे मेरी, मौत का जोर चलता नहीं है। मौत मुझको गवारा है, लेकिन मौत मुझको गवारा है, लेकिन क्या करूं दम निकल। अब दूसरा ट्रैक लगाते हैं इसमें। छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, बहुत जख्म सीने पे खाए हुए हैं। सितमगर हो तुम खूब पहचानते हैं, तुम्हारी अदाओं को हम जानते हैं। दगाबाज हो तुम, सितम ढाने वाले, फरेब मोहब्बत में उलझाने वाले। ये रंगी कहानी तुम्ही को मुबारक, तुम्हारी जवानी तुम्ही को। अब हम यूएसबी हटाते हैं और डायरेक्ट मेमोरी कार्ड से लगाते हैं। तो वो भी चेक करते हैं किस तरह हो। F-card mode, Bluetooth mode, F-card mode. तो अब ये मेमोरी कार्ड से डायरेक्ट लग गई। तो रात यूं दिल में तेरी भूली हुई याद आई, जैसे वीरान में चुपके से बाहर आ जाए, जैसे सहरा बहाने से चले बादल से, जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और ये मैंने आज़ादी सेल में परचेज़ किए थे। मैंने 2 स्पीकर किए, दोनों ये पड़े हुए हैं। तो इसका चलो, अस्सलाम वालेकुम।